क्या आपको भी अपने वीडियो के लिए इंगेजिंग साउंड इफेक्ट चाहिए मगर आपको ये नहीं पता कि इसे फ्री में कैसे डाउनलोड किया जाता है? तो दिस वीडियो फॉर यू। गूगल में ऐसी कई सी वेबसाइट है जो साउंड इफेक्ट प्रोवाइड करती है, मगर उनमें से कई सारी वेबसाइट पेड होती है और कई सारी में कॉपीराइट स्ट्राइक का डर रहता है। तो इस वीडियो में आपके लिए मैं 100+ साउंड इफेक्ट लाया हूँ और वो सारी फ्री है आपके लिए बिल्कुल। पहले आप कुछ साउंड की सैंपल सुन लो, उसके बाद मैं डाउनलोड करने का तरीका बताता हूँ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक दिया हूँ, वहाँ पे क्लिक करके आप ये सारे साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।